एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भय निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुरप्रसाद राग आसा महला नवा बिरथा कहो कहो न स्यो मन की लोभ ग्रस्यो दसहू दिस तावत आसा लाग्यो तन की बिरथा कहो कौन स्यो मन की लोभ ग्रस्यो दसहू दिस धावत आसा लाग्यो तन की रहा सुख कहे तो सुख कहे तो बहुत दुख पावत सेव करत जन जन की द्वार द्वार स्वान ज्यों डोलत नह सुध राम भजन की मानस जनम अकारथ खोवत लाज न लोक हसन की नानक हर जस क्यों नहीं गावत कुमत बिना से तन की मानस जन्म अकारथ खोवत लाज न लोक हसन की नानक हर जस क्यों नहीं गावत कुमत बिना से तन की परम सम्मान योग तन धन शब्द गुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह महाराज जी की पावन गोद विच जुड़ बैठी गुरु प्यारी सात संगत जीओ नौवें पातशाह धन गुरु तेग बहादुर महाराज सच्चे पातशाह जी तिन्हां दे 400 साल प्रकाश पुरब नूं समर्पित रखे हुए इन्हां गुरमत समागमां दे विच आप जी हाजरी भर रहे हो शामां वेले तों लैके हुण तक जिथे आप जी ने सतगुर की पावन बाणी का पाठ सरवण किया है उस तों उपरंत सत्कारयोग भाई साहब हुणा दे जथे पासों सतगुरु की पावन बाणी का कीर्तन सरवण किया है। धन गुरु नौवें पातशाह धन गुरु तेग बहादुर महाराज तिन्हां दी रसना तो उचारण किया होया पावन शब्द जिसका आपां पाठ बड़े प्यार नाल टिकाव च बैठ के सरवण किया है। ये शब्द राग आसा दे विच गुरु नौवें पातशाह जी का उच्चारण किया होया धन गुरु ग्रंथ साहब जी के पावन अंक 411 के उपर सुभायमान है। गुरबाणी का एक एक शब्द मनुखा जीवन की अगवाई करता है कि असी अपने जीवन नू किदां जीना है जन्म सानू मिल गया इस जन्म नू सफल किदां बनाउणा है ये अगवाई सतगुरु की बाणी साडी करदी है।
ਜਦੋਂ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਬਾਣੀ ਚੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਭੂਲੇ ਮਾਰਗ ਜਿਹਨੇ ਬਿਤਾਇਆ ਐਸਾ ਗੁਰ ਵਡਭਾਗੀ ਪਾਇਆ। ਮਾਰਗ ਵੀ ਬੰਦਾ ਉਦੋਂ ਭੁੱਲਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਹੋਵੇ। ਬੰਦਾ ਵਾਕ ਕਰਦਾ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ, ਉਹਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਘੁੰਮਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਘਰ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਬੰਨੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਘਰ ਤੋਂ ਖੱਬੇ ਬੰਨੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਕਿਸੇ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਘਰੋਂ ਤੁਰ ਪੈ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈ, ਚੌਂਕ ਆਏਗਾ, ਚੁਰਸਤਾ ਆਏਗਾ, ਇੱਕ ਬੰਨਿਓ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਤਿੰਨ ਰੋਡ ਹੋਰ ਨੇ, ਤਿੰਨ ਸੜਕਾਂ ਹੋਰ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਸਾਈਨ ਬੋਰਡ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ GPS ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਮੰਗਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ, ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਹੈ, ਰਸਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪੈ ਜਾਓ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਰੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਤੁਰ ਰਿਹਾ ਦਿੱਲੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਨੁੱਖੀ ਜੀਵਨ 'ਚ ਮਨੁੱਖ ਤੁਰ ਰਿਹਾ, ਰਸਤਾ ਗਲਤ ਫੜ ਲਏ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਓਨਾ ਹੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਮਾਰਗ ਕਦੋਂ ਭੁੱਲੇਗਾ? ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖ ਪੁੱਛੇਗਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਭਾਈ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ, ਰਾਹ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਦੱਸੇਗਾ, ਭਾਈ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵੇਗਾ। ਮੰਨ ਲਓ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੁਰਿਆ ਦਿੱਲੀ ਵਾਸਤੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਰ ਪਿਆ ਮੋਗੇ ਵੱਲ ਨੂੰ, ਜਗਰਾਓਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ, ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ, ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਆਇਆ ਲੁਧਿਆਣੇ ਹੈ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਜੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤਾਂ ਪਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ, ਅੰਬਾਲੇ ਵੱਲ ਨੂੰ, ਰਾਜਪੁਰੇ ਉਸ ਰੋਡ 'ਤੇ ਪੈਂਦਾ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਮੈਂ ਰਸਤਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਪਾ ਤਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਮੇਰਾ ਟਾਰਗੇਟ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਣ ਦਾ, ਫਿਰ ਰਸਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਭੁੱਲਿਆ ਸੀ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਕਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਰਸਤਾ ਸਾਨੂੰ ਵਿਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ ਸੱਤ ਵਾਲਾ, ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ ਸੰਤੋਖ ਵਾਲਾ, ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ ਧਰਮ ਵਾਲਾ, ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ ਦਇਆ ਵਾਲਾ, ਰਸਤਾ ਭੁੱਲਿਆ ਚੰਗਿਆਈ ਵਾਲਾ। ਬੁਰਿਆਈ ਵਾਲੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਪਏ ਹੀ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੂੰ, ਕਿਰਾਏ ਪਏ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਪਾ ਤਾ, ਵੀ ਤੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਆ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਆਏ। ਗੁਰੂ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਪਾਵਨ ਵਾਕ ਆਪਾਂ ਹੁਣੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ। 411 ਨੰਬਰ ਅੰਕ 'ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਰਾਗ ਆਸਾ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਈ ਸ਼ਤਾਬਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਕਈ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਕਈ ਗੁਰਪੁਰਬ ਆਏ ਨੇ, ਕਈ ਆਉਣਗੇ, ਮਨਾਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਗੁਰਪੁਰਬ ਮਨਾ ਲੈ, ਦਿਨ ਮਨਾ ਲੈ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਨਾਇਆ। ਬਾਣੀ ਸਾਰੀ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਸਮਝਾਈ ਹੈ, ਗੁਰ ਕਹਿ ਸ਼ਬਦ ਸਲਾਹ। ਜਦੋਂ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਆਈ ਤਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ ਇਹ ਆਈ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਅਕਲ ਦੇ ਲਓ, ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਦ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਗੱਲ ਉਦੋਂ ਬਣਦੀ। ਡਾਕਟਰ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਆਹ ਨਾ ਖਾ, ਆਹ ਖਾ, ਆਹ ਨਾ ਖਾ, ਆਹ ਖਾ, ਪਰ ਜਿੱਦਣ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਆਪ ਜੰਗ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਪੁੱਤ ਧੀ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸਮਝਾਈ ਜਾਓ, ਪੁੱਤ ਇੱਜ਼ਤ ਵੱਲ ਵੇਖੀ ਮੇਰੀ, ਮੇਰੀ ਪੱਗ ਵੱਲ ਵੇਖੀ, ਮੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਵੱਲ ਵੇਖੀ, ਆਪਣੇ ਦਾਦੇ ਪੜਦਾਦਿਆਂ ਦੇ ਪਰਿਆਂ ਪੰਚਾਇਤਾਂ 'ਚ ਕੀਤੇ ਫੈਸਲੇ ਵੇਖੀ, ਲੱਗ ਕਹੀ ਜਾਓ। ਪਰ ਜਿੱਦਣ ਬੱਚਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਾਏਗਾ, ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਪੈਣਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਫਿਰ ਇਹ ਕਥਾ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਕਥਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਥਾ ਵਾਚਕ ਉਹ ਰਾਗੀ ਢਾਡੀ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸਿਰਫ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸਮਝਾਉਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹੋ ਜੀ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦੇਗਾ, ਨਾ ਭਾਈ, ਇਹ ਗੱਲ ਗਲਤ ਹੈ। ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਵੀ ਬਾਣੀ ਆਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਤੁਰਨਾ ਨਾ ਤੁਰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੰਦੇ ਦੀ। ਬੋਲੋ ਜੀ,
अपनी। यह तो गुरु साहब जी ने भी बाणी च कह दिता है, बाणी पढ़ के वेखो, श्लोक पढ़ो भगत कबीर, कबीर साचा सतगुर क्या करे जो सिखा मैं चूक। जदों उकाई अगे सुन वाले च है तो गुरु की कर लू। अंधे एक ना ला गई जो बांस बजाई है फूक। लकड़ की बंसरी है तो लकड़ का टुकड़ा ही मूँह ना लाओ, वो छेक ने मूँह ना हवा भरो तो उस आवाज़ आती है, पर आँदी कितनी देर है, जिनी देर तक तुहाड़े मूँह ना लगी है। मूँह नालों ला के परा रख दिओ, एक लकड़ का टुकड़ा ही है, आवाज़ उदों तक जदों तक तुसी उहदे विच हवा भरदे जी, हरमोनिया ही है, जदों तक पखे नाल उच हवा है, कले कले सुर ते हथ रखो सरमा आवाज़ आती है, उच हवा ना भरो तो लकड़ का एक टुकड़ा ही है, उस तो बद के कुछ भी नहीं है। पर जदों लकड़ की बंसरी मूँह नाल लगती है तो आवाज़ आती है, उदों तक उहदे विचों संगीत निकलता है। एदा इंसानी जीवन है, जदों तक कोई किसी ने गल करता वेख्या किदा बंदा सिर मारदा है, तो सानू इंज लगता इहनू समझ आ रही है, पर जदों बंदा गल कहण वड़दा जिंदगी जीउण दा तरीका फिर उत्थे दा उत्थे ही, जिवें लकड़ दी बंसरी मूँह नाल लाउण दी देर सी, ओह लकड़ दा टुकड़ा बेजान बिना संगीत तो उदे ही पिया है। गुरु नवें पातशाह धन गुरु तेग बहादुर महाराज का वाक पढ़िया है राग आसा विच 411 नंबर अंक ते, मनुखी जीवन का एक सच पेश किया गुरु नवें पातशाह जी ने इस पावन शब्द विच। आओ बड़े प्यार नाल पावन शब्द दीआं विचारां दी सांझ पाईए, जिथे बाहरी तौर ते असीं अपने सतगुर का प्रकाश पुरब मनाउणा है, उत्थे अपने जीवन च प्रकाश करना है, रोशनी करनी है। गुरबाणी सी जग मैं चानण करम वसै मन आए, रोशनी की साड़ी जिंदगी बड़ी अहमियत है, चानण की बड़ी अहमियत है, विद्या चानण क्या गया है, ये गुरबाणी सानू सूझ दिंदी है, चानण दिंदी है, जिंदगी जीउण दा तरीका बख्शिश करती है। समस्यावां जिंदगी च आउंदियां ने, उन्हां समस्यावां नाल निजठण की ताकत बख्शिश करती है। समस्यावां घट नहीं होणगियां, उह आउणगियां। तुसीं ये कहो मैं पाठ करदा दुख तकलीफ ना वे किदां होएगा, इत्थे तां बाणी रचण वाले तत्ती तवी ते बैठे ने, बाणी गाउण वालियां दे सीस ते तत्ता रेता पिया है, इत्थे तां बाणी दी जिन्हां दी सुरत विच्चों इनकलाबी शब्दां ने जन्म लिया है, पर ओ किहड़ा दुख सी जिस दुख नूं बाणी नूं उचारन वक्त गुरु अर्जन साहिब महाराज कहिंदे ने औखी घड़ी ना देखण देई अपना बिरद संभाले। साढ़े मुताबक दुनियावी लोगों के मुताबक तत्ती तवी ते बैठना, सीस ते तत्ता रेता पैना, तत्ते पानी विच बिठाउणा, उबलदी देग विच साढ़े मुताबक दुख है। पातशाह तो कहिंदे औखी घड़ी ना देखण दे, अपना बिरद संभाले, तो औखी घड़ी वेखण दिंदा ही नहीं, तो असी कहांगे सीस ते तत्ता रेता पैना औखी घड़ी है। इहदा मतलब रेत तत्ती पैना औखी घड़ी नहीं है। एग्जाम भी उहनां दे हुंदे जिहड़े स्टडी करदे ने, जिहड़ा स्कूल ही नहीं गया उहदा पेपर भी कित्थों आउणा है, जिहने स्कूल दा कदी मूँह नहीं वेख्या उह पेपर एग्जाम च भी किदां बैठेगा। इत्थे गल इह आ औखी घड़ी कदों है, जदों मैं सच दा लड़ छड़ दिंदा, जदों मैं गुणा की गोद में उठ के औगुणा नाल जीवन जीना है, जदों मैं आखा जीवा विसरै मर जाऊं वाला जीवन जीना, यह औखी घड़ी है। जदों मैं अपने बापू का पला फड़दा वह मैनू यह औखी घड़ी वेखण नहीं दिंदा कि मैं सच वाला रस्ता छड़ के झूठ वाले रस्ते तुरा, यह तो जिंदगी मुश्किल आउणगी आउणगी। उन्हें मुश्किलों नाल निजठण की ताकत बाणी बख्शिश करती है। जो मंदिर को थामे थम्मण त्यों गुर का शब्द मने स्तंभ। तो आओ साध संगत, जितने माई भाई बुजुर्ग बच्चे भैं मातावान गुरु की गोच बैठे हो, बड़े अदब नाल फतेह प्रवान करो, तो आखो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। किसी भी शब्द को विचारना है, तुसी सूझवान सरोते बैठे हो, बाणी पढ़न वाले बाणी समझन वाले गल छेती समझोगे,
गुरबाणी विच जदों भी असी किसी शब्द नूं विचारना है तो सब तो पहला शब्द का रहाओ वाला बंद पढ़ना है, उन्हूं वेखना है क्योंकि शब्द का केंद्रीय भाव रहाओ वाला बंद है। कई गुरबाणी शब्द ऐसे भी आते जिन्हां च रहाओ दे बंद एक तो वध के दो तीन चार बार भी है। वह तरीका है महाराज के बाणी समझाउण दा। एक रहाओ दे बंद विच सवाल पैदा किया, क्वेश्चन पैदा किया, दूजे रहाओ दे बंद विच उसे क्वेश्चन का आंसर दिता है। गुरबाणी विच कोई इदां दा सवाल नहीं है जिहड़ा गुरदेव ने पैदा कर दिता होवे जवाब लभण लई किते होर जाना पैणा, इदां दा एक भी सवाल नहीं है। हर पहलू तो सानू सतगुर ने ज्ञान दिता होया है, बाशर्त असी उह जवाब लैण लई अपने गुरु कोल तैयारी करके आईए। हर पहलू तो जिंदगी दी हर मुश्किल चों असी किदां लंघणा है, जिंदगी दे विचों इन्हां समस्यावां नूं पार किवें करना है, बाणी साडे जीवन की अगवाई करती। हुण पातशाह इत्थे एक जिंदगी का सच पेश कर रहे हैं, कहिंदे ने बिरथा कहो कौन स्यो मन की, बिरथा कहिंदे ने पीड़ा, मैं अपने मन की पीड़ा किहदे नाल सांझी करां। बिरथा कहो कौन स्यो मन की, किहदे नाल मन की बिरथा सांझी की जाए। लोभ ग्रस्यो दसहुं दिसतावत, लोभ ना ग्रसी होई मानवता सारी तुरी फिरदी, आसा ला गयो तन की। इंसान माड़ा नहीं हुंदा, बुराइयां माड़ियां हुंदियां ने, बंदा पे उही हुंदा, बुराई बाहर कढ़ दिओ बंदा सोने वर्गा है। जदों आपां किसे दी वडियाई करदे आ ना उहदी स्किन दी वडियाई नहीं करदे, इह जिहड़ी बाहर दी चमड़ी हुंदी है ना, बाहर दे नैन नक्श हुंदे ने, ते वक्ती तौर ते तुसीं तारीफ कर सकदे हो वी उहदा नक बड़ा वधिया है, उहदा मत्था बड़ा वधिया है, उहदियां अखां बड़ियां कमाल दियां, उहदी हाइट बड़ी वधिया है, उहदी स्किन बड़ी वधिया है। इह तां एक दो वार ही तुसीं बोल सकदे हो, पर जिहड़ा करैक्टर है किरदार है उहदे ते भावें तुसीं सालां बद्धी बोली जाओ, जे करैक्टर विहार किरदार नहीं होएगा ते बाहर दी स्किन बाहर दा रंग रूप बंदे दी अंदर दी कुरूपता नूं ढक नहीं सकदा। जे करैक्टर पक्षों बंदा खूबसूरत होएगा तो किसी का तुहाडे रंग रूप वाल ध्यान जाना नहीं, कहना भाई बंदा कमाल दा अपना वगाड़ के भी दूजियां दा सवारदा है, वह परवाह नहीं करता, वह नफा नुकसान नहीं वेखदा। जदों किसी नाल तुरदा है, जदों लालच की गल की, तो भाई सत्ता बलवंड जी ने अपनी वार विच गुरु अंगद साहब के प्रथा एक बचन लिखिया, वो कहते फेर वसाया फेर वाण सतगुर खडूर, उत्थे शब्द वरत्या कहते लभ विणा है मानसा ज्यो पाणी बूर। पाणी तो बड़ा वधिया हुंदा जदों जाड़ा पै जांदा ना, पाणी ते वो जाड़ा पाणी की सुंदरता खराब कर, तुसीं वेख्या सरोवरां दे उत्ते जिहड़ा जदों पाणी खलो जांदा ते जाड़ा बणदा हरिया हरिया जाड़ा उत्ते जम जांदा, पानी की ब्यूटी नू जाले ने खराब करता। पानी बड़ा सोहना सी पर जो ते जाड़ा जमया पानी की सुंदरता नू जाले ने खराब करता, बंदा तो सोहना ही है, लालच ही उहदी सुंदरता खराब करता है। अफसर तो बड़ा कमालदा है, जवाई तो बहुत कमालदा है, जदों व्याहुण आया सी लोग चर्चा करते सी कद काठ नैन नक्श, पर जो साल दो पंजा सत्तां सालां बाद पता लगा फिर आंदे हुण किदां, कहिंदे भाई पुछो कुछ ना सिरे दा लालची है, ये उहदी सुंदरता खराब किहने कीती, बोलो जी लालच ने। लभ विणा है मानसा ज्यों पाणी बूर, जिवें पाणी दी सुंदरता लालच वो जाला खराब करदा है, इंसानी जीवन दी सुंदरता नूं लालच खराब करदा है। तो लालच नूं बाणी च कुत्ता आखिया है, लभ कुत्ता, लालच का कुत्ता बंदे दे अंदर बैठा है, तो लालच ही है जिहड़ा बंदे नूं दुखी करता है। तां ही बाणी च आखिया सी लालच छोड़ो अंधे हो, छड़ दिओ अन्ने हो लालच। महाराज क्यों छड़िए, कहिंदे लालच दुख भारी, लालच बंदे नूं भारी दुखी करता है। तो अज तुसीं किसी बंदे दे जीवन का दुख वेख लो, काम क्रोध लोह मोह हंकार, जिहड़ा भी बंदा तुहानू अपसैट नज़र आउंदा ना तो वह यह कहे जी इन्हां पंजां चों एक वकार मेरे जीवन च है नहीं, ये कभी हो ही नहीं सकता। किसी हसबैंड वाइफ की लड़ाई है, किसी नूंह सस की नहीं बनती, किते भरा भरा की नहीं बनती,
किसी पिंड विच लड़ाई है, किसी शहर च लड़ाई है, किसी स्टेट की लड़ाई है, किसी देश की लड़ाई है। इन्हां पंजां तो बिना छेवां कोई कारण नहीं है दुनिया से। ये दुनिया शब्द बोल रहे हैं, कितने भी ला लो तुसीं, छेवां ते कारण ही है नहीं। जे परिवारां च लड़ाई है, कितने लालच की लड़ाई है, कितने काम वासनावां की लड़ाई है, कितने क्रोध कितने हौमे की लड़ाई है, जो मैं कहता वह होना चाहिए, कितने मोह है मेरा बच्चा वध खा ले, मेरा बच्चा पढ़ जाए, मैं किसी की परवाह करदा। जिथे परोपकार होएगा, जिथे ताई बन चाहिए, पंच मनाए पंच रसाए, काम इको ही करना, पंजां नूं मना ला पंजां नूं रसा ला। मनाने केड़े केड़े सी भला, गिनती करो, हम मनाने केड़े केड़े सी, सत संतोख दया धर्म, अगे की जी धीरज, इनू इनू पंज प्याले भी आख्या, पंज प्याले पंज पीर छटम पीर बैठा गुर भारी, अर्जुन काया पलट के मूरत हर गोबिंद सवारी। पंज प्याले केड़े सी, सत संतोख दया धर्म धीरज, ये पंज प्याले आ। तो पंज पीर गुरु नानक साहब तो लैके गुरु पंजवें पातशाह तक, ये भाई गुरदास जी का वाक है। हुणे वो पंज प्याले साढ़े सारिया को हैगे, एक दूजे को प्याले लैण की लोड़ नहीं। सत संतोख दया धर्म तीज साढ़े सारिया के अंदर भरिया पिया, सिर्फ गुरु साहब उन्हां प्यालिया नूं पीण दा तरीका दस रहा, पी लेंगा सुखी हो जाएगा। इन्हां पंजां नूं मना ला, तेरे सौने केड़े केड़े आ, काम बोलो, क्रोध लोभ मोह ते, अच्छा हुण आपां करके की बैठे हाँ, इन्हां पंजां नूं मना के बैठे हाँ, ते जिन्हां ने जीवन सुखी करना उन्हां नूं उच्ची बोलो सारे जी रसा के बैठे, तो अरदासा की करी जाने, महाराज सुख शांति रवे, साडे घर च कलेश ना रवे, साडे घर च कोई झगड़ा ना होवे। तुसीं पंजां नूं मना लो, तुहानूं कहण दी भी लोड़ नहीं पैणी, तुहाडा जीवन ही अरदास बन जाणा। कई सारी जिंदगी जाओ, हुण मरीज सारी जिंदगी अरदासां करी जावे डॉक्टर दे सामने खलो के, देह रोगता बख्शो, तंदुरुस्ती बख्शो, ते जिहड़ियां जिहड़ियां चीज़ां खाण तो रोके आ, वो सारियां खाई जावे, दस्सिओ भला जी देह रोगता हो सकती कदी? बोलो भाई हो सकती साध संगत जी, भला डॉक्टर कहेगा देह रोगता दियां अरदासां करनियां बंद कर दे, जो जो मैं लिख के दिता खाना की नहीं खाना ये तो अनुसार तुरना शुरू कर दे, देह रोगता आपे हो जानी है। हुण असी गुरु नूं कहने महाराज जी सुख शांति बख्शो, कलेश ना होवे, ते जे अगे महाराज अगे बोल के कहण भी दस तुहाडे घर लड़ाई असी पाई, तुहाडे वधे लालच ने पाई, तुसी पुत्र पैदा करके नाल आस लाई कि नूं आवे नाल गड्डी लैके आवे, लख रुपया सैलरी है नाल चाहते उत्तों किन्ने बनते ने, वधे हुए लालच ने सिस्टम। जे असी गालां वानियां दानियां भी करते हैं तो बंदा जिथे भी बैठा अपना माड़ा मोट धक्का करी जा रहे, जिथे जिनी किसी की पहुँच है। हुण आ गल वेख लो तुसी, जंग एक थोड़ा, जे हुण अज अंदानियां बानियां दी मोदी नाल रल के इस देश नूं सारिआं नूं अपने अधीन करन दी एक प्लैनिंग है, ये भी लालचवासी है भी सिर्फ साडा बिजनेस रहे, एयरपोर्ट साडे, रेलां साडियां, सारा कारोबार साडा, आ दुकाना बिजनेस, अजे तक तो बहुते नूं समझ नहीं आ रही, ये अंदोलन कला किसानां ते मजदूरां दा नहीं, हर वर्ग का अंदोलन है, हर वर्ग का। जे जमीन ना रही, खेती ना रही, वो बड़े बड़े फार्म बना देणगे, ते इत्थे बड़े बड़े मॉल खुल जाने, निक्की दुकान भी खत्म होएगी। उत्थे सिंघू बार्डर सी, एक हिंदू वीर की दुकान पर गया, मैं क्या तुहानू की लगता दस्तारा वाले आ जिहड़े धरना ला के बैठे आ, ये अंदोलन शुरू करके बैठे अपने लिए आ? मैं क्या नहीं, सांझा अंदोलन है। अगलिया कानून इहो जिहे बना देने भी निक्की फड़ी तो निक्की रेहड़ी तो कोई फ्रूट, आ निक्कियां निक्कियां दुकानां वाले भी अपना फ्रूट वेच के कारोबार करके अपने बच्चे पालदे पए ने, अगलिया उत्तों लैके थले तक सारा निचोड़ लिया। ये जिवें वड्डा देश दूजे देश नूं खाणा चाहुंदा है, अगले चाहुंदे आ, ये सारा कुछ साडा रह जाए लालच, पर ये भुल गए कि भाई इत्थे वड़े वड़े बादशाह आए जिहड़े अपने नां दा सिक्का चलाउणा चाहुंदे सी।
समय की रफ्तार ने सब कुछ बदल के रख दिता। इतने फ्रैक्चर वर्गे आए, इतने सिकंदर भी आता सी अपनी माँ नूं रोज़ रात नूं सौण लग्या, माँ एक वक्त आएगा तेरे पुत दा पूरी दुनिया ते सिक्का चलेगा। तो माँ ने हसी कहना वे चलिया, कभी एक बंदे दा सारी दुनिया ते सिक्का नहीं चलिया करता, पर जनून सी ना, वो कहना मेरा सिक्का चलू, सारी दुनिया ते मेरा सिक्का चलू। भारत देश विच आया इहो जी भयंकर बीमारी लगी, इत्थों जा ही ना सकिया। इत्थे कई आए, औरंगजेब ने काटा तो चक्की सी, सिंचाई रहनी है, बाणी च लिखा राज माल जोबन सब शाम, तीन चीजां ने राज माल संपत्ति जोबन जवानी, ये तिने चीजा सदा नहीं रहिंदी, जवानी सदा रहिंदी है। जिहड़ा अज जवान है, जिहड़ा कहिंदा जी मैं 20 किलोमीटर रेस ला लैना, बजुर्ग दसदे आ भी मैं 20-20 किलोमीटर तुर लेंदा सी, अज सराने पिया कड़ा पानी दा 100 कुआं ते दिसदा, बैडरूम दे नाल ही वाशरूम है, उत्थे जाण लग्गिया को सहारा चाहीदा, बैड तो उठण लग्गिया सहारा चाहीदा। जवानी रही, राज सदा रहा, राज माल एहो धरती है जिथे कईआं दे राज आए चले गए, राज माल संपत्ति, जे संपत्ति बदले भरा ना विगाड़ी, संपत्ति गांह चले गई, बाद विच बंदा पछताया, वह मना ऐस संपत्ति बदले भरा ना विगाड़ी, इहनू हथ दी मैल क्यों किया, तुहाडे हथ नू मैल लगी होवे इदां तो ओ गई वाश बेसिन च, ओ शिंक च रुड़ के गई है हथ दी मैल, जिहड़े 10-20 हज़ार बदले भरा ना विगाड़ी, शामां नू पता नहीं कित्थे चले गया, पता नहीं कोई परिवार के जी का एक्सीडेंट होना, पता नहीं यही अगलिया काउंटर पर कहना पहला फीस जमा कराओ, फिर मरीज एडमिट हो गया। इतने रोज संसार के लोगों नवं घटनावां वापर दियां, पर अकल टिकाने फेव नहीं आती, फिर भी दौड़ लगी पई है। अज वेख लो पुरातन समय नालों अजोके समय च दुनिया के पदार्थ ज्यादा ने, पर डिप्रैशन चिंतावां झोरे नको नक भरे पए ने। एवें थोड़ा मारे ने बाणी च आख्या सी, हंस हेत लोभ कोप चारे नदियां अग, ए चार नदियां जिहड़ियां बंदे दे अंदर वह रही ने, हंस हिंसा, हेत मोह, लोभ लालच, कोप क्रोध, चारे नदियां अग, ये चारे नदियां अग दियां ने, भावें दजै नानका जिहड़े दे विच पै जांदे आ सड़ जांदे आ, ते तरीए बोलो बाणी जिन्हां नूं आउंदी है जी, तरीए करमी लग तरनगे, ओ जिहड़े अपने गुरु की सिक्ख्या नाल जुड़े रहणगे। हंस हिंसा नरदई होना है, नहीं गा नरदई बंदा, बच्चा मां का कतल कर रहा समाज पैसे बदले, भरा भरा नूं मार रहा है, मालक कस्टमर नूं मार रहा, कस्टमर मालक का कतल कर रहे, मारो तो सही ध्यान, बाबा देखे ध्यान धारो, पढ़ो जी जिन्हां नूं आउंदे ने तुकां बोलो साध संगत जी, बाबा देखे जलती सब, ये पृथ्वी नूं केड़ी अग लगी सी भला, जे ते अग आम लगी होवे ते आपां बुझाउण तुर पैंदे आ, ये अग बाहर थोड़ा लगी सी, बाबा देखे ध्यान तार जलती सब पृथ्वी दिसे आई, बाजों गुरु गुबार है कर दी सुनी लुकाई, ते आज है नहीं कर रही, नहीं कर रही। घर बनाउंदा है बंदा, व्याह कराउंदा है, बच्चे हुंदे ने, परिवार रहिंदा, की वजह बनती है कि अपने मकान के पखे नाल रस्सा बन के फाह ले लैंदा, अपने घर की 4-5 मंजिली इमारत तो छाल मार लैंदा, रेल की पटड़ी थले सिर दे लैंदा, सुसाइड करना आत्महत्या करना कोई बहादुरी वाला काम नहीं है, एक कायर कायर लोगों का काम है, बुजदल ते कायर लोग यहोजे कदम चकते हैं, जिहड़े बहादुर लोग ने वो
समस्यावां दे सामने खलो जांदे ने, समस्यावां नूं दस दिंदे ने जे तूं तगड़ी है तो मैं तेरे नालों भी तगड़ा वां, तेरा डट के मुकाबला करांगा। पहला आत दे फैशन कर लेने, जदों सिरे दा करजा वध जाणा फेकना जी मैं तो मर लगा। कुछ नीतियां सरकारां दीआं गलत ने ते कुछ साडियां भी गलत ने। चादर वेख के पुराणियां बजुर्गों की कहावत हुंदी सी, चादर वेख के पैर पसारो, ये ना होवे चादर छोटी होवे ते पैर चादर चों। बोलो जी, उन्हां काम करो जिन्ना तुहाडी हैसियत है। जे एक भरा ने विआह किया किसी वड्डे पैलस में, एक सांडू ने अपने पुत धी का वड्डे पैलस विआह किया, दूजे को है नहीं, उहदे को हैगे सी करना ते उहनूं नहीं सी चाहिए, वह भी सादा करता, इहो पैसा किसी पुत्र धी दे बिजनेस ते लाउंदा, पर जे उहने इह काम किया किया जद को नहीं सी हैगा, उहने व्याजी चुक के किया ते किया कादे लई, एक रोटी खवाउण लई। ते फिर इदां कहिंदे आ सहुरियां रोटी मंगी आ जी, रोटी रोटी च वी फर्क हुंदा है, रोटी दाल प्रशादा भी हुंदी है ते रोटी 3500 दी प्लेट भी हुंदी है, क्यों साध संगत जी? ओ बोलो भाई, रोटी होना आ तुसी गुरुद्वारे प्रशादा छकना, दाल प्रशादा भी खा, ये भी रोटी है, ये भी प्रशादा है, भुखे ने भी मिटा देनी है, सगों ये खा के नींद वधिया होनी रात नूं, क्योंकि सो सादा भोजन छक के रात नूं वधिया नींद आनी है। वो जिन्हां पैरसां च वड्डे वड्डे होटलों में जिते 3500 पर प्लेट है, उत्थे कितें रात नूं बंदा सौ थोड़ा पाउंदा है। हुण जिहड़े बंदे ने इन्ना सगन पाया, हुण उत्थों कुखां परने हो के आऊगा, तो डॉक्टरां दी चांदी हुंदी है, उस वे जो बाईपास सर्जरी करते हो कहिंदे हाथ चंगे घिओ ना साडे लिबड़ गए, वाह वाह यार संधा खांदा रहा पापा जी, इन्हां ने पता भी पापा जी रखे विआह लई सी, वी हर विआह दा कार्ड इन्हें भुगताउणा। मैं तो कई बार कहिंदा हुंना परिवारां च एक एक जी रख्या हुंदा, जिहनूं कहा जांदा तू कोई काम नहीं करना, जिन्हें अपने विआह होने तू अटेंड करने आ, आते करोना ने थोड़ा बहुत बन पाता बंदे घट जाते, नहीं तो कई उस बंदे समझ लेना चाहता, समझ लेना चाहिए भी ये सारा टब्बर तेनू मारना चाहते आ, ये घर का खाना खाते, तेनू रोज़ बाहर का खवा के तेरा पटाका पै जाना छेती। सादा भोजन, हल्का भोजन, मैं पहला क्या भी जे अंबानी अदानी मोदी होनी चाहते भी इतने इन्होंने असं सब कुछ अपने दीजिए, सरकार नीतियां साफ नहीं, भावें स्टेट की होवे तो भावें केंद्र की होवे, नीतियां साड़ियां भी साफ नहीं है। असी भी बर्थडे मनाने लगे हाँ, बड़े बड़े अड्डियां चुक चुक फा लेने, इदा भी मनाया जाता पुत्र तेरा जन्मदिन है अज, आप सारे परिवार ने गुरुद्वारे जाना, उत्थे कड़ाह प्रसाद की देग होएगी, उत्थे कीर्तन पाठ होएगा, बच्चा स्कूल जाएगा, घर जा स्कूल दसेगा अज मेरा जन्मदिन से, असी सारा परिवार गुरुद्वारा साहब गए, ज़्यादा ही पैसे सिर नूं चढ़ दिया, तो शामां नूं खाना बना के घर खा लो, वड्डी गल होई है, पर असी तो गांह चले गए जी, असी बड़े बड़े पैरस करते हैं, फिर बच्चों के जन्मदिन मनाने, जदों ओह बच्चा वड्डा हो के सूई दे नके विचों दी कढ़दा ना, फिर उन्हें मेहने मार दिया, तेरे जन्मदिन ते मैं आ कीता, तेरे जन्मदिन ते मैं आ कीता। पुत्रां दे जन्मदिनां ते लोहड़ियां वंडियां जांदियां ने, बाणी आंदी जन्मे को वाजे वजाए सोहलड़े अग्ञानी गाए, जिहड़े जन्म की खुशी में वाजे वजाउंदे ने, बणदा वाक है सोहलड़े अग्ञानी गाए, जो जन्मै ते सर पर मरना, ये भुल गए जिहड़ा जम्मिया ने मरना भी है, तो हो सकता तुहाडियां तूतियां बैंड वाजे वजन तो पहले ही भाणा वापर जाए, फिर तुहानू कोई हक नहीं, तुसी कीरने पा पा के उस मालिक नू उलामे दिओ, तुसी हक गवा चुके हो, तुहानू कोई हक नहीं। जन्मे को वाजे वजाए सोहलड़े अग्ञानी गाए, जो जन्मे ते सर पर मरना किरत पया सरसाहा है, वधे होए लालच ने अज मनुखा जीवन दियां धजियां उड़ा के रख दित्तियां, जिंदगी तबाह कर दित्ती, ते लालच सिर चढ़ के बोल रहे अज, तो गुरु नौवें पातशाह कहिंदे बिरथा कहो कौन स्यों मन की, मैं अपने मन की हालत किसी नाल सांझी करा, को दिसे चंगा ते सांझी करा, इत्थे ते लालच नको नको भरिया पिया, ए तन सबो रात है, ये तन खून नाल भरिया पिया, रात बिन
धन न होए जो शहरते अपने तिन तन लोभ रतना हो। जेडे मालक दे रंग विच रंगे होंदे उन्होंने शरीर च जिसम च ब्लड तो होंदा पर लालच का ब्लड नहीं होंदा, लालच का खून नहीं होंदा। लालची खून केड़ा खून? मानस खाने करै नमाज छुरी वगाया ना तीन गल ताक। हुण जे कोई मुसलमान प्रहार के कवे अही ते मनुख खांदे नहीं, तुहाडी बाणी च लिखिया अही मनुख खाने। मनुख खाण दा अर्थ सीधा थोड़ा होंदा भी मनुख मार के लैओ ते उहनूं बना के खा लो। मनुख खाण दा अर्थ की है? जदों एक वड्डा ऑफिसर लख डेढ़ लख सैलरी है ते जेड़ा उहदा फर्ज बनता जिस काम लई अहुदे ते बैठा है, आम लोगों की गल नहीं सुनता, काम नहीं करता, रिश्वत लैंदा है, अगला उहनूं रिश्वत देने लई 5-7% व्याजी पैसा चकदा है, काम भी उहदा जायज़ है, ते उह पैसे नाल उहने अपने बच्चों लई आटा दाल लैके जाना सी ते आटे दाल का खून बनना सी। हुण अफसर वह पैसा जदों अपने घर डाइनिंग टेबल ते भोजन खा रहा वास्तव विच उस परिवार का वह खून पी रहा है। की पी रहा जी? खून पी रहा। हुण इस हिसाब नाल तुसीं वेखो किद्दां मनुख मनुख का खून पी रहा है। जिहड़ी चीज़ नाल खून बनना सी वह चीज़ ही खा गया। मानस खाने, सारे बोलो जी मानस खाने। ਇਹ ਉਹ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਧੇ ਜ਼ਿਆਦੇ ਉਦੋਂ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਈ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਨਾ ਨਾ, ਜੇ ਅੱਜ ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਣ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆ, ਆਸਾ ਕੀ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆ, ਕੀਰਤਨ ਕਥਾ ਕਰਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆ, ਛੁਰੀ ਵਗਾਇਣ ਤਿੰਨ ਗੱਲ ਤਾਂ ਝੂਠ ਵੀ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦਾ, ਗਲ 'ਚ ਧਾਗੇ ਵੀ ਪਾਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤਾਕ ਪਾਏ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪਾਈ ਹੈ, ਫਰਕ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਮੈਂ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਧਾਰਨ ਕੀਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਮਾਨਸ ਖਾਣੇ ਕਰੇ ਨਵਾਜ ਛੁਰੀ ਵਗਾਇਆ ਨਾ ਤਿੰਨ ਗੱਲ ਤਾਗ ਤਿੰਨ ਘਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ। ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਭਲਾ? ਵੀ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰ, ਸਾਡੀ ਕਿਰਤ ਕਮਾਈ ਸਫਲ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਾਗੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਧੰਦਾ ਦੋ ਨੰਬਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਵੀ ਸਾਰੀ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਅਤੇ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਵੇ। ਕਿਉਂ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ? ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਹੋਵੇ, ਡਰੱਗ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ, ਦੋ ਨੰਬਰ ਦਾ ਧੰਦਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਗ੍ਰੰਥੀ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣ ਘਰ, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਆਹ ਚੱਕ ਲਿਫਾਫਾ 1,10,000 ਪਾਇਆ ਇਹ 'ਚ। ਉਹ ਬੋਲੋ ਭਾਈ ਅਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਕੀ ਭਲਾ ਵੀ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ? ਬੋਲੋ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਮੋਟ ਲੋਕ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲੇ ਰਹਿ ਗਏ ਆ, ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਪੀਣ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ 'ਚ ਵਾਧਾ ਹੋਵੇ, ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਮਰਨ, ਬੱਚੇ ਅਨਾਥ ਹੋਣ ਅਤੇ ਇਹ ਮਾਰਬਲ ਲਿਆ ਕੇ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚੋਂ ਲਾਉਣ ਕੋਠੀ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਮੀਨਾਕਾਰੀ ਆ ਉਹ ਵਧੀਆ ਕਾਰੀਗਰ ਕਰੇ, ਹਰ ਸਹੂਲਤ ਆਵੇ। ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਮਾਨਸ ਖਾਣੇ ਕਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਛੁਰੀ ਵਗਾਇਨ ਤਿੰਨ ਗੱਲ ਤਖਤ ਤਿੰਨ ਘਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ। ਉੱਧਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਸੰਘਪੁਰ ਦਾ ਸੀ, ਇੱਧਰ ਸਾਡੇ ਜਥੇਦਾਰ ਬਾਬੇ ਰਾਗੀ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਸੰਘਪੁਰ ਦੇ ਅਗਰੀਪੁਰ ਦੇ। ਉਹ ਬੋਲੋ ਭਾਈ ਸੰਘਪੁਰ ਦੇ। ਉਹ ਪਾਠ ਵੀ ਕਹਿਣਗੇ ਉੱਦਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ ਬੜੀ, ਉੱਦਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਮੰਨਦਾ, ਦੂਜਾ ਲੱਗ ਆਉਂਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੋਤੇ ਵਿਆਹ 'ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਵੀ ਪਿਆਈ ਸੀ, ਹਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਤਾਂ ਪਿਆਈ ਸੀ ਪਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਬੜਾ। ਦੂਜਾ ਲਾਗੇ ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਆਉਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾਜ 'ਚ ਗੱਡੀ ਵੀ ਮੰਗੀ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਮੰਗੀ ਸੀ ਪਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਜੁੜਿਆ। ਇੱਕ ਲਾਗੇ ਹੋਰ ਬੋਲਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭਰਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਹੜੱਪੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਹੜੱਪੀ ਹੈ ਪਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਜੁੜਿਆ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਚਿੰਬਕ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਜੁੜਿਆ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਜੁੜਨ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਤੇਰੇ ਵਿਹਾਰ 'ਚੋਂ, ਤੇਰੇ ਕਰੈਕਟਰ 'ਚੋਂ, ਤੇਰੇ ਕਿਰਦਾਰ 'ਚੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਇਹਦਾ ਜੀਵਨ ਗੁਰੂ ਦਾ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। 100 ਫੁੱਟ ਉੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਲਾਉਣ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ। ਸਿੱਖਾ ਤੂੰ ਤੁਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਸਜਾਈ ਹੋਈ ਦਸਤਾਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਤੇਰਾ ਵਿਹਾਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵਿਹਾਰ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ,
हुण ते इदां गल्लां करदे आ, तू गुरद्वारे खलो के झूठ बोली जाना, उहदा अर्थ की है? बाहर बोल लेना चाहिए क्यों सास ने जी? जिहड़ा बंदा इह कहिंदा जी तू गुरद्वारे खलो के झूठ बोली जाना, उहदा अर्थ आ वी पौड़ियां उतर जा माड़ा जा रोड ते जाके बोल। ਉਹ ਭਲਿਓ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡਾ ਅੱਲਾ ਮੱਕੇ 'ਚ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹੈ ਅਤੇ ਫਰਕ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਇਕੱਲਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਭਲਾ? ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰ, ਗੁਰ ਮੇਰੇ ਸੰਗ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸੰਗ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਜੇ ਪਲੇਨ 'ਚ ਵੀ ਕੋਲ ਆ, ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਵੀ ਆ, ਬੱਚਾ ਸਕੂਲ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਵੀ ਨਾਲ ਆ, ਕੋਈ ਥਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਰੱਬ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿਆਪਕ ਰੱਬ ਦੀ ਸੋਝੀ ਲੈਣ ਆਉਣਾ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ। ਗੁਰ ਕੈ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਵਕ ਜੋ ਰਹਿ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਦਾ ਗ੍ਰਹਿ ਕਿਹੜਾ ਭਲਾ? ਚਾਰਦਵਾਰੀ, ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਗੁਰੂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਬਰਤਨ ਮਾਂਜਣੇ, ਬਰਤਨ ਧੋਣੇ, ਲੰਗਰ ਬਣਾਉਣੇ, ਲੰਗਰ ਵਰਤਾਉਣੇ, ਝਾੜੂ ਲਾਉਣੇ, ਪੋਚੇ ਲਾਉਣੇ, ਜਲ ਵਰਤਾਉਣਾ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਿੱਖਣਾ ਵਾਂ ਅਤੇ ਕਰਨਾ ਮੁੜ ਕੇ ਸਮਾਜ 'ਚ ਆ। ਇੱਥੋਂ ਸਿੱਖ ਕੇ ਘਰ ਕਰੋ ਜਾ ਕੇ, ਮਾਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਪਤਨੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਪਤੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਕਹੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਰਤਨ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਰ। ਰਸੋਈ ਵਿੱਚ, ਕਿਚਨ 'ਚ ਬਰਤਨਾਂ ਦਾ ਢੇਰ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਆਣ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਥਾਲੀਆਂ ਮਾਂਜ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਘਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਧੋਤਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਕੰਮ ਵਾਲੀ ਆਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ। ਹੁਣ ਘਰ ਮੈਨੂੰ ਬਰਤਨ ਧੋਂਦਿਆਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਚਾਰ ਬੰਦੇ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜੀ, ਵੇਹਵੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਨਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਗਰੋਂ ਆਣ ਕੇ ਵੀ ਪਜਾਮੇ ਨੂੰ ਕੜੀ ਲਾ ਲੈਣਾ, ਵੀ ਸਾਰੀ ਦੇਗ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਵਰਤਾਈ ਆ। ਘਰਵਾਲੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਨਿਕਲਿਆ ਹੀ ਦੇਗ 'ਚੋਂ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਆਣ ਕੇ ਕੰਮ, ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਮਨਾਇਓ। ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੱਦਿਆ ਤਾਂ ਤਗੜਾ ਹਿਰਦਾ ਕਰਕੇ ਸੁਣਿਓ ਵੀ ਹਕੀਕਤ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਚਾ ਮੈਥ ਸਿੱਖਦਾ ਸਕੂਲ 'ਚੋਂ ਆ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਜਾ ਕੇ। ਮੈਥ ਸਿੱਖਿਆ ਸਕੂਲ 'ਚੋਂ, ਅੱਜ ਮੈਨੇਜਰ ਲੱਗਾ ਬੈਂਕ ਵਿੱਚ, ਅੱਜ ਕੰਪਿਊਟਰ 'ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਕਰਨ ਦਾ ਅਗਲਾ। ਮੈਥ ਸਿੱਖਿਆ ਸਕੂਲ 'ਚੋਂ ਆ, ਅਗਲਾ ਸੀ ਏ ਬਣਿਆ, ਅੱਜ 4 ਫਰਮਾਂ ਦਾ ਅਗਲਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਇੱਦਾਂ ਨਿਬੇੜਦਾ। ਹੁਣ ਜੇ ਉਹ ਕਹੇ ਜੀ ਮੈਂ ਮੈਥ, ਇੰਗਲਿਸ਼, ਪੰਜਾਬੀ ਜੋ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸਕੂਲ 'ਚੋਂ, ਇਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਵੀ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਓਂ ਝਾੜੂ ਪੋਚੇ ਲਾਉਣੇ ਸਿੱਖਣੇ ਆ ਅਤੇ ਕਰਨੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਵੇਖੋ, ਉਹ ਇੱਟਾਂ ਰੋੜੇ ਪੱਥਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਰੇ ਹੋਏ ਚੁੱਕਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਧਰਤੀ ਪੁੱਟ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੈਠੇ, ਲੋਕਾਂ ਉਹਨਾਂ ਭਗਤ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਹੀ ਤਾਂ ਬਣੇ ਸੀ। ਰਸਤੇ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੱਝ ਦਾ ਗੋਹਾ ਪਿਆ ਪਰਾਂ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਇੱਟ ਪੱਥਰ ਪਿਆ ਪਰਾਂ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉੱਚੀ ਪਈ ਹੈ ਪਰਾਂ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਵੀ ਰਾਹ ਜਾਂਦੇ ਮੁਸਾਫਰ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਬੰਦਿਆ ਤੁਰਦਾ ਜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਕੰਡੇ ਚੁੱਕਦਾ ਜਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣ ਜਾਊ। ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਓਂ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਹੁਣ ਮੈਂ 2 ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਾਂ ਦੇਣ ਲੱਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਏ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ 4 ਥਾਲੀਆਂ ਮਾਂਜੀਆਂ, 5-7 ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਵਰਤਾਇਆ, ਹੱਥ ਧੋ ਕੇ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਸੌਂ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਇਹ ਸੇਵਾ। ਇੱਕ ਸੇਵਾ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਲੋੜਵੰਦ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈ ਗਈ, ਮੈਂ ਹੌਸਪੀਟਲ ਪਹੁੰਚਿਆ, 2 ਬਲੱਡ ਬੈਂਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੂਨ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ, ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਡਮਿਟ ਕਰਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਿਆ ਜੀਆਂ ਦਾ ਖਾਣੇ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ 4-5 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਡਿੱਗੇਗਾ, ਨੀਂਦ ਐਡੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਆਉਣੀ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਕੰਮ ਆ ਸਕਿਆ। ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਇਸ ਸਰੀਰ 'ਚੋਂ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਸ਼ੂਆਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਜੀਵਨ ਜਿਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ 4 ਥਾਲੀਆਂ ਮਾਂਜਣ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਸਮਝ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਸੇਵ ਕੀਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਜਿਹਨੇ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਧਿਆਇਆ ਓਨਲੀ। ਮੰਦੇ ਪੈਰ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ? ਵੀ ਚਿੱਕੜ 'ਚ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਮੰਦੇ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ? ਉਹ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਚੁਣਿਆ ਜਿਸ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਤੁਰਿਆ ਮਨ ਮੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਜੀਵਨ ਮੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ। ਓਨੀ ਮੰਦੇ ਪੈਰ ਨਾ ਰੱਖਿਓ, ਕਰ ਸੋਕ੍ਰਿਤ ਧਰਮ ਕਮਾਇਆ। ਓਨੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋੜੇ ਬੰਧਨਾ, ਅੱਜ ਬੰਧਨ ਹੀ ਤਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਨਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਡੀ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਫਾਹ ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਬੰਧਨ ਹੀ ਤਾਂ ਹੈ, ਬੰਧਨ ਕੀ ਹੈ? ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਕਿਉਂ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ?
जे मैं इंज ना किया की कहूगा, तोड़ दो बंधन, मैनू तेरी कोई परवाह नहीं, मैं इसे पैसे नू अपने पुत्रां धीआं दे बिजनेस ते लावांगा, सधारण भोजन छकावांगा, गुरुद्वारे नंबर कार्ज होएगा, इत्थे प्रशादा पानी छकाया जाएगा। वेख्यो हौला पार साध दे मोहरे कुछ समस्यावां। मैं अमेरिका गया, मैं उत्थे गल कही, मैं कहा जदों एक अमीर बंदा अपने पुत्र धी दा आनंद कार्ज सादा करदा है, 100 लड़की नू मरन तो बचा लैंदा है, 100 लड़की नू। क्यों? फिर आम लोग सोचते इन्ने पैसे वाला इन्ना सादा कर रहा, मैं क्यों नहीं कर सकता? क्यों साध संगत जी सहमत जी? जद को हैगा है, तान होंदे होए ताना, मन होंदे होए निमाणा, अणहोंदा वडाए को ऐसा भगत सदाए। सब कुछ हैगा होने के बावजूद चंगे थां ते लाओ। अज हुण लोग जाग रहे आ, हुण आंदे भाई जिहड़ा इस काम ते लाउणा किसे लोड़वंद की हैल्प करो, कोई असीस देवेगा। अज क्यों लोग आनंद कारजा करन तो बाद भी डिप्रैशन दे शिकार आ? अज क्यों लोग मानसिक तौर पर तनाव चा? उहदे पिछे वजह है असी जिंदगी जीउणी भुल गए हां। असी आउने आ 10 मिनट शांति लभदे फिरदे आ, कोई कितने कैंप अटेंड करता फिरदा, कोई ओम बलोम करता फिरदा, कोई पालकों में जाके सुरे हा हा करता फिरदा, घरां च हासा गवाह च ही गया। साढ़े बाणियां दी सी नानक भगतां, बोलो जी इमानदारी ना सोचो, जे रोज़ बंदा अपने परिवारों च बैठ के हसे खेडे चंगे काम करे, उन्हूं आ बाहर दे नाटक करन दी लोड़ पऊ? अज इतिहासा गवाह च ही गया। कोई टावा परिवार है जिथे शामां नूं को माँ कोल बह के, पिता कोल बैठ के, बच्चियां च बैठ के, परिवार के चार जी बैठ के दा विचार गोष्ठियां करन, जिथे गोष्ठियां होंदियां ने उत्थे डिप्रैशन नां दी कोई बीमारी नहीं हुंदी, उत्थे झोरा कोई नहीं हुंदा। दुख कई वारी घर दे परिवार दे जीनू लगी हुई बीमारी दी बीमारी दा हल मैडिसन नहीं हुंदा, कोई पुछ लवे ते बंदा ठीक हो जांदा, पर पुछण दा अजोके समय च किसे कोल जे टाइम हैगा तो समस्या बड़ी तगड़ी, कहिंदा उहने मैनू नहीं पुछिया, मैं को पुछा, मैनू वह नहीं पुछता, मैं को पुछा भाई, वह भी बीमार है, मैं भी बीमार, सस नू पुछो तू नूं नहीं पुछिया कभी, वह कड़ी मैनू पुछदी है, पति नू पुछो तू पति नहीं पुछदी कभी, वह कड़ा मैनू पुछदा है। उदा असी लावां लईआं, उदा असी हर पहलड़ी लाम प्रवृत्ति करम दड़ाया बलराम जी। वह प्यारिओ जिंदगी एक रहस है, जिंदगी एक खेड़ा है। एक महल्ले विच एक सिख परिवार रहिंदा होवे ते लोग पुछण आउणे जिंदगी जूनी सिखी कित्थों है तुसीं, आवें तां लोकां पिछे लग के नहरां च नारियल सुट्टी जांदे आ, ज्योतिषियां पांदे नूं हथ विखाई फिरदे आ, कोई कितें बाबे मगर तुरिया फिरदा, कोई कितें बाबे मगर तुरिया फिरदा। एक गल का ख्याल रखियो, जदों भी कोई बंदा समान वेचदा उह कस्टमर सिर ते वेचदा है। आ पेट्रोल पंप जदों हाईवे ते खुलदे आ ना, वो इदा थोड़ा खोल देंगे, वो पहला सर्वे करते हैं एक दिन च इतों दड्डिया कि लंघ दियाँ, वो कई कई दिन महीने पहला पूरा सर्वे करते भी एक दिन की एवरेज कि गड्डिया लंघनी, फिर जाके पेट्रोल पंप होंद में आता है। करियाने वाला भी बंदा एवें दुकान थोड़ा खोल दिता, वो कहता इतने नुक्कर है कॉर्नर है, इतने इन्ने परिवार आ, मेरा करियाना वेख सकता। जे एक दुनियावी तौर पर बंदा दुकान खोल लग्या माड़ा मोड़ सर्वे करता, डेरावाद भी वधन लग्या अगलिया सर्वे किया है। इतने गुरु ग्रंथ साहब नूं घुमाउण वाले बहुत आ, प्रभात फेरियां कढ़न वाले बहुत आ, मत्था टेकण वाले बहुत आ, पर इहनूं रुमाला चुक के पढ़न विचारन वालियां दी गिनती बहुत घट है। इतने दुकान खोलांगे बेनीफिट बहुत होएगा। गुरुद्वारे दे मुकाबले दे डेरे खोलण दा अर्थ ही इह सी, कस्टमर ना हुंदा। जे हाईवे दी उधर दी गड्डी कोई ना लंघदी पेट्रोल पंप ते बंद हो ही जाना सी, कोई करियाने दी दुकान ते शराब दे ठेके ने, लोक कहिंदे ठेके बंद कर दिओ, किद्दां बंद कर दोगे तुसीं जदों कस्टमर जिउंदा है? कस्टमर सुचेत हो गया ठेका अपने आप बंद हो जाऊ। किसे पिंड दे बार बार शराब की दुकान नवी खुलन लगी, लोग इकट्ठे होए दुकान बंद करा दिओ, असीं ठेका नहीं खुलन देना, ये किद्दां होएगा बई? सरकारां ते चलदियां नशे नाल ने, सरकार कालियां दी आवे, सरकार कांग्रेस दी आवे, सरकार किसे होर पार्टी दी आवे, अगलियां नूं बेनीफिट ही सब तो मोटा नशे दा है। इस दे जमदे बच्चे दे सराहणे 7 बोतलां पईआं ने सरकारी अंकड़िया मुताबक, सोच के तुसीं वेख लो। हुण ओह कारण की है,
हुण उह ठेका बंद करन दा तरीका की सी? तरीका इह सी, ठेका ना बंद कराओ, लोगों को सचेत करो भाई, नशा जीवन को बिगाड़ता है, तबाह करता है। लोग नशा पीना बंद कर देंगे, उस पिंड के बाहर खुली हुई दुकान तो को नशा विकेगा नहीं। जो कंपनी ने पूछना कितनी बोतलां विकियां दस, वो कहेगा बोतल इतने विकी कोई नहीं। लोग तो नशे को मूँह नहीं लाते, वो एक महीना वेखणगे, दूजे महीने कहणगे दुकान करो बंद, खोलो उत्थे जिथे लोग पींदे ने। साडा मन ते साडे ते पुत्रां धीआं दे आनंद कारज नशे तो बिना नहीं होंदे, बोल के दस्सिओ जी। वो बोलो भाई कुड़म नहीं पींदा, सौरा नहीं पींदा, जवाई पींदा, लिया के देनी पैंदी है। तो सब तो अगे निशान साहब कई बार उन्हें फड़िया आंदा प्रभात फेरी च, आखो सतनाम श्री वाहेगुरु। हुण गुस्सा ना कर लिओ, सारे एको जिहे नहीं हुंदे। उही पढ़ रहा आंदा मिट्टी धुंद जाके चानण होवा, न्याणे सोचते भी पता नहीं कि धुंद की गल, शायद आड़ी धुंद पैंदी है जनवरी दसंबर, शायद ये धुंद की गल हो रही है, वो इत्थे धुंद की गल हो रही है जिहड़ी अंदर अज्ञानता की धुंद पई है। बिरथा कहो कौन सो मन की, साडे को घरां दीआं लड़ाईआं नहीं निबड़दीआं। जिस गुरु नौवें पातशाह का प्रकाश पुरब मना रहे हो, असाम च राजिआं दीआं लड़ाईआं नबेड़ियां महाराज ने, राजिआं दीआं लड़ाईआं नबेड़ियां विच हो के किन्ने सियाणे होणगे महाराज, किन्नी दूर अंदेशी होएगी कि राजिआं दीआं लड़ाईआं विच पै के नबेड़ दित्तीआं। क्योंकि लड़ाईआं नाल कतलोगारत हुंदी है, नुकसान हुंदा दो तरहां दा। बाणी पढ़ो, बाणी समझो, बाणी विचारो, जिंदगी च यह ना कहो दुख ना आवे, तकलीफ ना आवे। यह कहो दाता दुख तकलीफा जिंदगी का एक अंग है, आन मैनू इन्ना तगड़ा कर दियो, मैं तकलीफा दुखों का डट के मुकाबला कर सकां। जे तुसीं यह कहो कि तकलीफ ना आवे, यह होना ही नहीं, कभी आनी है। तू गड्डी लियांदी पेंचर भी आनी है, इहदा फिल्टर भी खराब होना, इहदा पंप भी खराब होना, जमदे बच्चे नूं पीलिया नहीं हुंदा। हुण डॉक्टरां दे घरां च बीमारियां नहीं हुंदियां, डॉक्टर दे परिवार दे विच कई वारी आखरी स्टेज ते मरीज हुंदा जिहनूं कैंसर हुंदी है, पता नहीं लगदा उहनां नूं, आपां नूं झोरा लगा रहिंदा कई वारी सारी जिंदगी। काश किते साडे वी कोई वधिया डॉक्टर हुंदा, सानूं पता लगदा, नहीं पता लगदा। माफ़ करना, यह गल सच है। इदां ते फिर जिहड़े वड्डे वड्डे होस्पिटलां वाले उहनां घरां च कदी मौत ही ना होवे। आपां कहांगे मरीज नहीं सी, सियाणा डॉक्टर नहीं सी हैगा जदों मरीज लैके गया सी उत्थे। इत्थे विदेशों भी लोग इलाज कराउण गए, जिहड़े नहीं बच पाए उत्थे भी नहीं बच पाए। इस गल नूं समझणा, दुख तकलीफ समस्यावां इह जिंदगी च आउंदियां ने, आउणियां ने। चार साहिबजादिआं दा इतिहास पढ़दे हां, बाबा बंदा सिंह बहादुर की हिस्टरी पढ़दे हां, उन्हां मावां की हिस्टरी पढ़दे हां जिन्हां ने बच्चिआं दे निक्के निक्के टुकड़े करवा के गलां विच हार पवाए। इह कोई माड़ी मोटी समस्या है? मां दे गल च बच्चे का हार पै जाना, जूंदे बच्चे का आकाश वालू सुट के थले नेजा कर देना, पैरां वाले बन्ने निके निके टुकड़े करके विचों दी रस्सियां लगा के मां दे गल च हार पा देना, ते मां शाम नूं अरदास करदी होवे चार पैर दिन सुख दा बतीत होया, चार पैर रहण आई सुख दी बतीत करनी, अगलियां दियां कलेजे धूना पई होएगी। भी जे मां दे गल च बच्चे दे टुकड़े पैण नूं वी इह सुख कहिंदियां, दुख की है? उन्होंने यह नहीं पता चलिया नूं, दुख यह आ जदों साढ़े कोलों सच का पला छुट जाए, अस सच्चाई का लड़ छड़ दिए। साडे लई सब तो वड्डा दुख है जिहड़ा सिख अपनी जिंदगी च कदी हंडाउणा नहीं चाहुंदा। दुख तदे जद विसर है, जदों विसरदा उदों दुख है। इस करके बिरथा कहूं कौन सो मन की, लोभ ग्रस्यो दसहूं दिसतावत। अज लोभ ना ग्रसी होई दुनिया तुरी फिरदी है। इत्थे मुंडा वेख्या नौ पसंद आ गई, पैलस बुक हो गए, ठाका लग गया, एक मगरों होर रिश्ता आ गया, वह कहिंदे गड्डी वड्डी देवांगे, लोभ ना ग्रसिया उधर तुर पिया। इत्थे लड़की पसंद, हुण तां अजकल दाज तो कम उत्ते चल गया, किहड़ा भला 6.5 वैन 7 वैन, कनेडा निवासी बोली जाओ, अमरीका निवासी, जर्मन निवासी, खाली थां भर दो जे कोई देश रह गया ते बस आ रह गया। तो सुपना पता की है? दबदा मवी जहाज की पूछ फड़ के बाहर चल जावां, उत्थे सुख है। सुख का संबंध किसे, जाओ जम जम जाओ, पर सुख का संबंध किसे देश नाल नहीं है, सुख का संबंध तुहाडे अंदर नाल है।
आप इतों जाने सुखली गोरे उतों छाला मारी जाते ब्रिज ते समुद्र च आत्महत्यावां उत्थे है नहीं, डिप्रैशन नां की बीमारी उत्थे है नहीं। वो बोलो भाई पहला इदा कहते गोरे खंगे सी ताइयों टंगे सी, हुण गोरियां कोल ही जाने पचास पचास लख ला के। जे कोई गोरियां नूं ये तुकां समझा दे भी ये ताडे बदले कहिंदे सी भी खंगे सी ते टंगे सी, वो किदां कलाउण भला सानूं। वो बोलो भाई ये तो हर बंदा सोचदा। अगे पुछना किसी न्याणे नूं भाई पुत की करदा, स्टडी कर रहा, को पटवारी लग जू, को कानून को लग जू, को तहसीलदार लग जू, को आईपीएस, को आईपीएस, को आईएएस, को डॉक्टर, को इंजीनियर, को पायलट, को कोर्स करता हूँ ना, हुन उल्टा काम चलता है। सोच के वेखो साडा समाज किधरों तुर पे है, किहड़े बने साडा समाज, किहड़ियां रौ रीतां वाले बने तुरिया फिरदा, वजह की है? यदि वजह है असी सच तो कोहां दूर चले गए। मैं नहीं कहता जान तो कौन रोक सकता किसी नूं भाई, जम जम जाओ, पर तरीका सही होवे, राह सही होवे, झूठे विआह करा के नहीं। ये भी धंधा हो रहा अजकल, विचार लावा करा के। हुण तां उत्थे दे अदालतां नूं भी पता लग गया भी ये फरौडी बंदे आ, लालच करदे आ। असीं किहड़े बन्ने तुर पए आ? लालची बंदे दा कोई धर्म नहीं हुंदा, कोई दीन मजहब, कोई ईमान नहीं हुंदा लालची बंदे दा। बाणी च बार बार बाबे फरीद ने कहा, फरीदा जां लब तां ने कहा। आ जिहड़े लव मैरिज आ ना, जे लड़का लड़की एक दूजे दी जायदाद वेख के रिश्ता कर रहा तो गुस्सा ना मनायो, ये कोई प्यार नहीं। जे फरीदा जां लब तां ने कहा, लब तां कूड़ा ने, लालचा तां प्यार झूठा। जे किचर चत लंघाई है किन्नी क देर, छपर टुटे में कखां दी छन होवे ओह वी टुटी होवे, बंदा थले खलोता होवे, मीह मोले तार पैंदा होवे, भिजण तो किन्नी क देर बचाएगा अपने आप नूं। आ कई वारी रिश्ता करी दा ना, आपां नूं पहले दिन पता लगदा सस लालची है, सहुरा लालची है, पति लालची है, आपां कहिंदे कोई गल नहीं दे दिओ, इक्को इक लड़की है। ना ना रुक जाओ, किचर चत लंघाई है, किन्नी क देर दोगे? इहो जे लोकां ने एक बार मूँह तोड़ के जवाब दिता हुंदा, सारी जिंदगी उहनां दा बेटा कुवारा रहिंदा, कई कई जिलियां, कई कई स्टेटां तक नत्थ पै जाणी सी कि लालची बंदे नाल आ हाल हुंदा। पर सानू कौन समझावे जिस कि घर तगड़ा है जी, तगड़े ना मथा लगा बई। वो प्यारे हो बड़िया लोगों ने अपनी जिंदगी इन्हों गलों तबाह कर लिया। गुरु साहब ने जो वितार दी वह बा कमाल है, बिरथा कहूँ कौन से मन की, लोभ ग्रस्यो लोभ ना ग्रसी हुई दुनिया, दसहू दिस धावत आसा लाग्यो धन की। सुख कहे तो कर दे का दे ली भला, बोल के दस्यो सुख ली, जतन बहुत सुख के किए। कोई बंदा तुहानू जिंदगी इदां दा मिलिया जिहड़ा कोई जतन दुख ली करदा होवे? कोई बंदा जिंदगी इदां दा मिलिया होवे कहिंदा आह काम की शुरुआत मैं दुख ली कीती आ? हर काम की शुरुआत सुख ली करी दी आ, ते सुख मिलदा क्यों नहीं? फिर गुरु नौवें पातशाह कहिंदे जतन बहुत सुख के किए, दुख को कियो ना कोए। दुख ली तो किते कोई नहीं सी, किते सारे सुख ली, पर मिले फिर दुख। सुख कहे तो बहुत दुख पावत, सेव करत जन जन की। सेव जन जन दी कीती, जन जन दी। आ लोग सुख वास्ते लीडर दियां जुत्तियां झाड़दे फिरदे, कोई टिकट मिल जू। जिवें पटवारी चाहुंदा पुत पटवारी बने, कानूगो चाहुंदा पुत कानूगो बने, तो लीडर की चाहुंदा भला मेरा पुत बने? वो बोलो भाई लीडर बने, जमदा ही लीडर। एसएसपी चाहुंदा मेरा पुत एसएसपी बने, पर वो चाहुंदा भी पढ़ाई करके बने। डॉक्टर चाहुंदा मेरा पुत डॉक्टर बने, पर कहिंदा जिदा मैं स्टडी की इदा बने। तो लीडर कहिंदा जिदा मैं इदा इदा लीडर बनया। बोल दो ताडे वाल कैमरा है नहीं साध संगत जी, तुहाडी किसे दी फोटो नहीं आउणी। जिवें लीडर कहिंदा मैं इदा वाल छड़ करके लीडर बनया, तो मेरा पुत भी जमदिया
उन्हूं हौली हौली तोरदा चिट्टा पाला कमीज पजामा ते भोगां ते जाना। उची बोलो शुरू कर दे आस पीज देनी आ भी फलाने दे पापा जी दे जानना देश नू कौम नू दुनिया नू ना पूरा होने वाला घाटा पिया। आ लफ्ज बोलने पुत वोटां दस पक्कियां विचे बैठे होंदे लोग भी इन्होंने तो समैक वेच वेच लोगों का घर बर्बाद करता घाटा कड़ा पिया। घाटा पिया समैक पीण वाले नू ते वेचण वाले नू। साढ़े तो पुत बच के जितन दा गया है। आ लीडरां दे भाषण है साढ़े लोगों की हालत एड्डी निगर चुकी है। किसान दिल्ली धरनिया से बैठा है पता नहीं कि जमीर वाले जेडे इन्हां दीआं रैलियां फिर रौनक वधाई फिरदे ने पता नहीं कितों आए ने लोग। सोच के वेखो तुसीं किस मिट्टी के बने ने 300 तो वध दिल्ली तो लाशां आ चुकियां ने। 22-22 साल के नौजवानों दीआं 30-30 35-35 साल के किसी मां का पुत किसी भैन का भरा किसी बच्चों का बाप 300 तो वध अन्नियां बोलियां सरकारां ते हुण जाग पैंदियां गदारी जदों अपने कर जांदे ने। आ पंजाब च हो रही सियासी रैलियां सीधे रूप च असिधे रूप च बीजेपी की मत कर रही ने वो केंद्र सरकार की मत कर रही ने। मोर्चे नूं कमजोर किया जा रहा है। इत्थे हर शहरी हर पेंडू हर वर्ग नूं इह साथ देण दी लोड़ है। तगड़े होवांगे ते साडे कारोबार बचणगे नहीं ते अगले तुहानूं इक्के हल्ले नप के दूजे बन्ने लै जाणगे। एक अखीर ते विचार मैं जरूर देनी चाहांगा अपने विच चेतनता पैदा करो। ये ना सोचो कि साडा बच्चा सिर्फ आईलैट्स करके बाहर चला जाए। बीज पाओ कि तुहाडा बच्चा आईपीएस आईएएस कानून का घाड़ा बने। जे यहूदियों नूं चैंबरां च पा पा के हिटलर ने साड़िया सी जिहड़े बच गए यहूदी उन्होंने पुछया की करिए कहिंदा बच्चों नूं एजुकेशन दिओ। उन्हां एजुकेशन लई समां ते जरूर लगा पर अज पूरी दुनिया नूं यहूदी कौम चला रही है। असी पालकियां नूं निशान साहिब नूं तां सोने च मड़ाता मार्बल तां महंगे महंगे लाते। जे बिहार यूपी च इक रिक्शे चलाउण वाले दा बच्चा आईपीएस आईएएस बन सकदा है ते इत्थे 10-20-5-4 किल्लियां दे मालक दा पुत क्यों नहीं बन सकता किसी दुकानदार दा पुत क्यों नहीं बन सकता। बन सकता है पर बीज गलत पाया जा रहा है। उहदे लागे गल्लां ही इदां कीतीआं पोते देश माड़ा ही इत्थे हुण कुछ नहीं हो इत्थे हुण खत्म हो गया ही इत्थे कोई नौकरी नहीं हो रहेगी। ये तुहाडा मनोबल डेगण लई कीता जा रहा है। चुका उच्चा चुको मनोबल अपना सब कुछ है इत्थे अपनियां विचारां नूं दूजे बन्ने ला के कोशिश करो। नहीं असी लड़ना है असी हालातों ना लड़ना है। जे तुहाडे घर नूं कोई मलण की कोशिश करे तो यह कहोगे हालात माड़े घर छड़ दिए हुण तुसीं कहिंदे नहीं मैं डटांगा। एक मैं बेनती जरूर करा शायद कईआं नूं चंगी ना लगे जिहड़े बंदे सिर्फ इस करके इस देश नूं छड्डण की कोशिश कर रहे भी इत्थे हालात माड़े आ इत्थों दा सिस्टम चंगा नहीं। इहो जे बंदे किसी भी देश चले जाण वो कभी सुखी नहीं रह सकते। पुछो क्यों क्योंकि हालात जो कल उतों के इदा के हो गए फिर वही छोगे वह भी देश छड़ के किसी होर देश जाओगे। अड़ो जे धन गुरु नानक साहब वर्गी शख्सियत भाई मरदाने लैके सुल्तानपुर की धरती तो तुरदे चल मरदाने सुती लुकाई जगाइए। बाबा तुर पिया साथी मरदाना लैके नाल रबाब दे नाल बाबा जदों शब्द गाउंदा है बड़े बड़े पत्थर दिल भी मोम हो जाते हैं। राजिआं नूं जगाया प्रजा नूं हलूण हलूण के जगाया राजे पाप कमाउंदे उल्टी वार खेत को काई पर अज बंदा स्वार्थी हो गया है। अज बंदा गरजां दा मारा हो गया है। इस बीमारी नूं रोकण दी जरूरत है। सानूं जिहड़ी अपने अंदर सच दी विचार है उहनूं पैदा करो कारोबार करो बिजनेस करो अपनी जिंदगी च ईमानदारी लिया के वेखो। जे बिहार का भैया ऐस सूबे जाके अपने बच्चे कॉन्वेंट स्कूलों च पढ़ा सकता असी उन्होंने नफरत नहीं करते भी इंसान ने काम करते मेहनत करते जाके मंडिया च वेखो वड़िया वड़िया दुकाना उन्होंने कोल है तो साढ़े बच्चे काम करने छेती कीतिया तैयार नहीं है। असी हथ से हथ रख के बैठ के तो कहने बहर तो बहर इतों नालों ज़्यादा मेहनत है
उत्थे सगों साढ़े तीन ढाई चार बजे तड़के रोड भरे होंगे ने तड़के अजे इतने घट अपने पंजाब इतने तुम सवेरे चार पाँच बजे गड्डी कढ़नी हो लुधियाने शहर चो किन्ने शहर च निकल जाती जी भला आर पार बोल के दस्यो असी रोज समागम जाने जो तुम तड़के कितने लुधियाने गड्डी आर पार करनी हो जी दिन वेले एक घंटा सवेरे दस मिनट तो अमेरिका वर्गिया सिटिया सवेरे चार बजे भी तुहानू गड्डी जदों तुसीं कढ़नी है तुहानू ट्रैफिक मिलनी है इहदा अर्थ लोग जाग रहे ने उत्थे भी वर्क तो करना पैना काम तो करना पैना मेहनत करो मुशक्कत करो जिथे भी रहो आबाद रहो पर सुरत शब्द ना जोड़ के रखो द्वारे द्वार स्वान जो डोलत नै सुध राम भजन की सुख के हेत बहुत दुख पावत सुख वास्ते बंदा दिन रात मेहनत करता सुख के हेत बहुत दुख पावत कहते सेव करत जन जन की द्वारे द्वार स्वान जो डोलत जिमें कुत्ता नहीं दर दर ते तुरिया फिरदा कुत्ते कुत्ते च भी फर्क होंदा एक कुत्ता रखिया मालिक ने अपना वो गल च पटा पाया वह बीमार हुंदा ते घर दे जिया नूं भी खाना नहीं चंगा लगता वो समझदे साडा परिवारक मैंबर है वह बीमार हुंदा उहदा इलाज करवाउंदे आ इंजैक्शन लवाउंदे आ उहदा ट्रीटमेंट पूरा हुंदा है पर एक कतीड तुरी फिरदी उदा ही कोई आवारा कुत्ता बीमार हो जाए उहदा भी कोई इलाज करदा वो तो बेचारा आपे अपना जख्म चट चुट के ठीक कर लैंदा उन्हूं किसी ने उत्थे रोटी पाती किसी ने उत्थे रोटी पाती कितने लंगर चो किसी ने कोई टुकड़ा पाता तो गुजारा कर लिया उन्हें बाणी च लिखिया जे कुत्ता बनना तो एक मालक का बनना कबीर कूकर राम को कबीर जी कहते लोग मैनू आते तू कूकर है तो भगत कबीर जी कहते मैं छाती ते हाथ मार के कहना मैं कूकर हाँ पर कूकर एकदा वा कबीर कूकर राम को अगे मुतिया मुतिया का अर्थ है महंगा मैं मोती हाँ महंगा वा क्योंकि जो मालक महंगा हो तो कुत्ता भी महंगा होंगे हूँ कुत्ता डीसी का हो जे डीसी की पावर है तो कुत्ता भी माड़ा मोटा नहीं है उन्होंने घुमाने लिए भी कोई माड़ा मोटा बंदा बाहर नहीं जाऊगा वह तो लांगरी भी एस एस पी ने सीधी गल कर लेंदा कुक भी सीधी गल करता एस एस पी ने वो फिर पिंडा के लोग भी कहते तेरी तो सीधी गलबात है तू तो साडा काम कढ़ा सकदा है हुण भगत कबीर जी कहते जे मैं मेरा राम उच्चा है तो फिर मैं भी वो लग के उच्चा वा कबीर कूकर राम को मुतिया मेरो नाओ गले हमारे जेवरी जै खिंचे तह जाओ कहते जे कूकर ही बनना वफादार ही बनना तो अपने मालक का तो कम से कम बन जिदे गल च पटा पिया हो माण ना कह सके हैगा जरूर कूकर हाँ पर मालक का कूकर मालक का कूकर इदा कह फिर हम कूकर तेरे दरबार है कूकर पर दरबार तेरे दे इत्थे लोग कूकर है पर राजनीतिक लोगों के दरबारा के कूकर उन्होंने भौंकते उन्हों झंडिया अपन गड्डिया पर बैनर लाई फिरते साहबजादा का कितने शताब्दियां दिन आते कह के वेख लो टाइम ही है नहीं वक्त ही है नहीं लीडर दियाँ बाबिया दियाँ जिन्या मर्जी बरसियां मना लो अगे पिछे भजे फिर देंगे हम कूकर तेरे दरबार पौंक आ गए बोलो बदन पसार सुख कहे बहुत दुख पावत सेव करत जन जन की किन्ने प्यारे शब्द वरते ने द्वारे द्वार स्वान जो डोलत जिवे कुत्ता नहीं दर दर ते डोलदा नै सुध राम भजन की हुण दर दर ते जाण वाला कुत्ता बीमार हो गया किसी ने हॉस्पिटल खाणा ही नहीं पर जे एक दर दा कूकर बीमार हो तो उन्हूं गड्डी च लैके जाणगे कहणगे बीमार इहदा इलाज करवाउणा सी कहते कूकर बन जाए एक दर दा मानस जन्म अकारत खोत खोवत जन्म तो बड़ा कमाल दा सी पर अकारत ही खवाई जाना व्यर्थ ही खवाई जाना मानस जन्म अकारत खोवत लाज ना लोक हसन की तेनों लाज नहीं आती लोगों के हसन की हुण तुसी कहोगे लोग कि हसते भला
सवेरे बंदा अपने घरों गया, टाई शाई लाई, 20-25 लाख की गड्डी च बैठा, सूटकेस रखिया, ऐ पूरा तैयार होके अपने ऑफिस गया, टोर है अगले बारी गांह होके खोलदे भी अफसर आया है, रिश्वत आई, रिश्वत दे पैसे आए, अगलिया नाल ही अपनी टीम भेजी, बंदे नूं रंगे हत्थी फड़ लिया, गुट तो फड़िया, किन्नियां इंटरनेट के उत्ते मूवियां पईयां होईयां ने, वीडियो पईयां होईयां ने, इहदा गुट फड़िया, कहिंदे जी आड़े तुहाडे जेब च पैसे तुहाडे नहीं रिश्वत दे पैसे ने, उह कहिंदा उह तूं किद्दां, कहिंदा जी आ वेखो आ पाणी है, इह साडा बंदा हत्थ पाऊगा, तुसीं वी आपणा हत्थ पाओ, साडे बंदे दे हत्थ पाउणा दा रंग नहीं चेंज होणा, तुहाडे हाथ पाउणा जे रंग चेंज हो गया तो समझ लैणा भी नोट तुसीं हत्थां नाल फड़ के जेब च पाए ने, हुण ज्यों ज्यों पाणी दा रंग बदलदा नाल नाल ही अफसर दा सिकिरां दा रंग बदली जांदा, उहनूं आंदे रंगे हत्थी, बोलो जी, फड़िया गया। अच्छा हुण उधरों रंग बदली जांदा, उधरों हत्थ कंबी जांदे आ, उह अफसर सी जिहनूं जिहदी गांह होके बारी भी कोई खोलदा सी, ऐ हत्थ कंबदे आ, सौदा करन दी भी कोशिश करदा, लख 2-3 लख सैलरी ते फड़िया गया 5-10-20 हज़ार ते, मरकट मुश्ती अनाज की, ये बांदरली शब्द थोड़ा लिखा बाबे कबीर ने, बांदर नूं ते पता भी होना नहीं भी मेरा नाम गुरु ग्रंथ साहिब च लिखा, मौकी नूं बांदर नूं थोड़ा पता है, मरकट बांदर मुश्ती मुठ अनाज की मन बौरा रे लीनी हाथ पसार, हाथ खिलार के उन्हें रिश्वत फड़ ली, तू 4 दाणिया करके कुजी च हाथ पा बैठा, शूटन को सहसा भरिया मन बौरा रे नाचियो घर घर बार। जो अगले बंदर नूं फड़ दिया ना, शिकारी नूं पता भी इहदी वीकनेस कमजोरी इहदी की आ, 4 दाणे वह जमीन च एक निघा जिहा बर्तन नपदा, उहदे च थोड़े जिहे चने पा दिंदा, बंदर आण के उहदे च हाथ फसाउंदा, 4 दाणिया करके हाथ फुलदा, हाथ बाहर नहीं निकलता, दाने कढ़ने चाहुंदा पर दाणिया करके हाथ बाहर नहीं निकलता, उन्नी देर नूं जिहने वह बर्तन नपिया हुंदा उह आण के उहदे गल च पटा पाउंदा ते लै के नाल तुर पैंदा नाचियो घर घर वार। अज दरवाजे दरवाजे ते बंदर डांस करदा 4 चनिया करके, ओ अफसर जदी 4 लख 5 लख सैलरी, अज थोड़े जे पैसों करके पत्रकार आ गए, मीडिया इकट्ठा हो गया, तो जदों रिश्वत लैंदा फड़िया गया, फोटो किदा लैंदी भला दस्यो भला जी, इदा फिर रुमाल फैदा कहता जी, अज घरवाली ने रुमाल जेब च पाउण दा चेता भुल गया लगता, उन्हों किसी नाल दे नूं कहिंदा रुमाल दिओ माड़ी जी मैं मूँह ते कपड़ा बन लां, फिर फोटो लैंदी आ ते चेहरा, बोलो साह संगत जी, चेहरा ढाके, चेहरा ढाके फोटो लैंदी आ ते फिर लाज ना लोग हसण की, ओए 4 छिलड़ां बदले लोग तेरे ते हसण गए, अज उदों वड्डा पैलस विखाउंदा सी, मैं अपनी पुत्री दा अपने पुत्र दा विआह कीता जिथे 3500-4000 दी प्लेट है, ते अज जदों रिश्वत लैंदा फड़िया गया, वह कहिंदा अहीं गुरद्वारे सादा आनंद कारज कीता पर सानूं मूँह ढाके फोटोआं लवाउण दी नौबत नहीं आई, मानस जन्म आकार तखोवत, सास जी खंड पाठ कराने बड़े सौखे जे, कीर्तन समागम कराने बड़े सौखे जे, ते विचारां कराउणियां उच्ची बोलो, हाँ जी, क्योंकि पसीना आउण लग पैंदा सर्दी च वी कान लागे हो, है बापू ये गल्लां समझा रहे ने सानू, गुरबाणी का एक एक शब्द सानू जिंदगी का सच दसदा कि बंदिया जिंदी चादर ओने पैर पसार, बांदर नू नहीं समझाया, तोते नू नहीं समझाया, हाथी नू नहीं समझाया, पशु पंछी जीव जंतुआ के नाम गुरबाणी च लए पर सारिया एग्जैम्पलां दे के समझाया किनू, जिहड़ा कहिंदा मैं सरदार हाँ धरती का, उन्हें समझाया सिखला बंदिया, इस करके मानस जन्म आकार तखोवत लाज ना लोग हसन की, तेनू लाज नहीं आती लोग तेरे ते हसते आ, फिर उदन अखबार आदियाँ तो कोशिश करता भी उदन मैं अपने जिले दिया अखबार खरीद लवान किसी के घर अखबार उची बोलो जावे ही ना, तो जिदन कितने फोटो आई सी कंबल वंडदियां दी उदन जिन्हां घर नहीं सी जांदी उन्हां घर वी आंदा सुट के आई,
इन्हों पता लग जाए मैं कंबल भी वंटदा हुंदा। जिदन असी चंगा काम करते हैं उदन पत्रकारों फोन करते हैं छेती आ मेरी फ्रंट पेज पर खबर आवे, तो जिदन बंदा पुठे काम करता फड़े जाता पत्रकार पता नहीं किदा अपने आप ही आ जाते हैं, उदन फोन करने की लोड़ नहीं पैंदी। मानस जन्म अकारत खोवत लाज ना लोक हसन की, नानक हर जस क्यों नहीं गावत। नानक सारे बोलो नानक हर जस क्यों नहीं। हुण हर जस गाउण दा अर्थ की है? रब जी तुसी वड्डे हो, गुरु जी तुसी वड्डे हो, ये हरी जस है। तुसी भी गाई जाओ, मैं भी गाई जाना, उसे जाके सवेरे फिर रिश्वत लै लो। ये तो हरी जस का अर्थ किया, अपने कम्मा च हरी का जस लाया, तेरे कम्मा च रब की सिफ सलाह जाए। तू चौदे ते बैठा होवे, एक सधारण बंदा तेरे को काम करा के जाए, उन्हें को राज लोग पुछन अफसर किदां दा, कवे अफसर नहीं देवता, अफसर नहीं रब। पहला अफसर वेख्या जिहड़ा कि सधारण बंदे नूं पहला पुछदा, पहला पानी पी, किदां वधिया माहौल बन जाए जी। जे कोई बंदा किसी पिंड चो 100 किलोमीटर वास्ते सफर करके आया होवे अफसर नूं मिलन अपना काम कराउण लई, ते अफसर ने अगे अपने बंदे रखे होण, पहला नूं जल पानी पुछो, इन्नी दूरों आया सवेर का चलिया, दसो तुहाडा काम की है? आ काम है, अज वार आ है, परसों अपना काम तुहाडा हो जाएगा। तुहानूं इस अदारे च किसे नूं रिश्वत देण दी लोड़ नहीं। क्यों जी? जदों बंदा घर नूं जाऊ, घर दे पुछणगे किदां दा अफसर है, उह कहेगा मेरी भी उम्र इस अफसर नूं ला दे जिन्हों रब ने विद्या दिती, पर उपकार कर रहे हैं। अज लुकाई तड़फदी क्यों पई है? राजे चुली नियाम की, क्यों मोदी दे अंबानिया दानिया के नारे लग रहे हैं? सोचते तो होणगे ना उन्हां दे न्याणे, मन च तो आउंदा होगा ना भी डैडी तुहाडे बारे ये नारे क्यों लग रहे हैं? सरकारां ते मंत्री शंतरी तो होर भी बड़े आउंदे ने, समां है इन्हां सरकारां नूं सिखणा चाहीदा, राज करना सिखणा। ते कदी शेरे पंजाब तो सिख के वेखो, बंदा सिंह बहादुर तो सिख के वेखो, जिन्हां दे राज दरबार च हिंदू मुसलमान भी मंत्री ने, ते लोग आराम नाल सौंदे ने। इत्थे किहड़ा राज है जिहड़ा तुसीं एक घराणे नूं वड्डा कर रहे हो, ते दूजिआं नूं तुसीं मरदे राह पा रहे हो, ते लोग तुहाडे मुर्दाबाद दे नारे ला रहे ने। एक बार सोचना तो पवेगा ना। पर इस अंदोलन ने बड़ी तस्वीर सामने ले आंदी, अमित शाह वर्गियां नूं बंगाल दीआं गलीआं च तोड़ दिता। नहीं तो कदी बंदे अपने अमीर घराणियां चों बाहर निकल नूं तैयार सी, पर अंदोलन ने जिहड़ी आर एस एस ने लंबा टाइम काम किया है, इस अंदोलन ने धाके पछां कर दिता है कि भाई नहीं, असी जंग अपने लिए नहीं, असी सारे संसार लिए लड़न वाली कौम आ, क्योंकि साडा गुरु सानू परोपकार सिखा के गया है। असी उस गुरु के पुत्र हाँ जिन्हें मानसिक गुलामी चो बाहर कढ़न लई अपना आप वार दिता। मनुखी अधिकारां दी जंग, हर एक नूं जिंदगी जीउण दा हक होवे, साडी प्रजा विच कोई दुखी ना होवे, ये तरीके सी साडे गुरु पातशाह जी दे। आओ नानक हर जस क्यों नहीं गावत, कुमत विनाशे तन की, कुमत माड़ी मत भैड़ी मत साडे तन दी खत्म हो जाए। आओ हरी दा जस गाइए, हरी दे जस गाउण नाल माड़ी मत जीवन चो निकल जाए, चंगी मत जीवन च आ जाए, तो जीवन बड़ा खूबसूरत बन जाता है। गुर की मत तू ले आने, भगत बिना बहु डूबे सियाने। तो साध संगत जी, ये गुरु नौवें पातशाह जी के प्रकाश पुरब नूं समर्पित रखे हुए दीवाना विच 2 दिन की सेवा की हाजिरी दास वलों, अज ते कल 2 दिन आप जी ने जिवें पहलां बुलारियां कोलों विचारां सरवण कीतियां ने, अज आपां बाणी दीआं विचारां दी सांझ पाई। कल नूं भी ठीक आपां 7:30 बजे तों लै के 9 बजे तक गुरबाणी गुरमत दीआं विचारां दी सांझ पावांगे। अज आपां नौवें पातशाह जी के पावन शब्द की विचार सांझी कीती। आओ जिथे असीं बाहरी तौर पर प्रकाश पुरब मनाउणे आ, पातशाह दीआं पावन सिक्ख्यावां पावन उपदेश लै के अपने मनुखी हिरदिया विच भी प्रकाश लैके आईए, गुरबाणी मुताबक जीवन जीवन का यतन करिए। सारी संगत का तह दिलों धन्यवाद जो अपनी जिवें भरी जिंदगी चो समा कढ़ के सतगुर की गोद विच आप जी जुड़ के बैठे हो, इन्हें एक बचन प्रवान करने जी। बड़े अदब नाल सारी संगत फतेह बुलाओ ते आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।